एक भेड़िया और उसकी साथी ने एक बच्चे को जन्म दिया जो भेड़ियों का राजकुमार था और जिसे बड़ा होकर शेरों से युद्ध करना था। भेड़िए बहुत खुश थे कि उनका नया राजा पैदा हो गया। भेड़िया राजा शिकार के लिए अपने इलाके से बाहर गया, लेकिन शेरों को पता चल गया कि भेड़ियों का राजकुमार पैदा हुआ है। वे सभी उसे उठाने के लिए आ गए। जो भी भेड़िए घर पर थे, राजकुमार की रक्षा के लिए लड़ते हुए मारे गए और शेर राजकुमार को उठाकर अपने इलाके में ले गए। जब भेड़िया राजा शिकार से वापस आया तो ये सब देखकर उसे बहुत गुस्सा आया और अपने बेटे को बचाने के लिए शेरों के इलाके की ओर चल पड़ा। जब वह शेरों के इलाके में पहुंचा तो वहां बहुत सारे शेर थे, लेकिन वह डरा नहीं और उन पर हमला कर दिया। इस लड़ाई में भेड़िया राजा बुरी तरह घायल हो गया। इतने में उसके भेड़िया साथी भी आ गए। भेड़ियों और शेरों के बीच भयंकर लड़ाई हुई, जिसमें कई भेड़िए मारे गए, लेकिन आखिरकार भेड़ियों ने अपने राजकुमार को बचा लिया, जो एक पिंजरे में कैद था, और उसे लेकर अपने घर वापस आ गए।